फाइनली दोस्तों, मैं मैक्सोल लुब्रिकेंट से नीलेश आपका भाई, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ मैक्सोल की क्लच प्लेट। बहुत ही शानदार क्लच प्लेट। बता दूँ आपको, यहाँ QR कोड आता है, यहाँ पे हमारा पता वगैरह सब कुछ दिया रखा है हमने, ठीक है। वो तो मैं बता दूँ इसकी गारंटी की, गारंटी हम किस तरह की गारंटी देते हैं। अगर आपने ये हमारे मैकेनिक भाइयों को हम गारंटी देते हैं, सभी मैकेनिक भाइयों को, अगर आपने ये किसी कस्टमर को डाला है, कस्टमर अगर 1-1.5 महीने के अंदर वापस आके बोलता है कि घिस गई, टूट गई, कुछ हो गया, तो आप बिल्कुल ही क्लच प्लेट के साथ ऑयल भी चेंज करके दो, हमारी कंपनी से चेंज करके लो, हमारी कंपनी आपको चेंज करके देगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुँचे।